إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر تمام قسموں کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو تمام کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم حاضرین، عزیز مار بہنوں، خطبہ مسنونہ کے فوراً بعد سورہ فجر کی ابتدائی چند آیات میں نے آپ کے سامنے پیش کی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں قسم کھائی، والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کی اور دس راتوں کی. یہاں مفسرین نے دس راتوں سے ایام ذی الحجہ کو مراد لیا ہے، ذی الحجہ کے ابتدائی دس دن جس کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر کھائی ہے. اب جب اللہ کسی چیز کی قسم کھاتا ہے تو یہ اس کی اہمیت، فضیلت اور نزاکت کو بیان کرنے کے لیے. قرآن مجید میں جہاں پر بھی دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قسم کھائی تو سمجھ جائیے گا کہ آگے اس کے جو مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے وہ بڑی اہمیت و فضیلت والا ہے. تو یہاں پر بھی اللہ نے دس راتوں کی یعنی ایام ذی الحجہ کے ابتدائی دس دنوں کی قسم کھائی اور اس کی فضیلت کو بیان کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذی الحجہ کے ابتدائی دس دنوں کو خیر ایام الدنیا قرار دیا، دنیا کے سب سے بہترین ایام، یعنی اس سے بہتر دن نہیں ہو سکتے. یہاں علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ سے جب سوال کیا گیا کہ رمضان المبارک کی تاک راتیں جس کے اندر لیلۃ القدر ہوتی ہے، جس کو تلاش کرنے کے لیے عبادت کی جاتی ہے، وہ زیادہ افضل ہیں یا تو ایام ذی الحجہ کے ابتدائی دس دن؟ تو انہوں نے کہا کہ دنوں کے اعتبار سے ایام ذی الحجہ یہ سب سے افضل ترین ایام ہے، یہاں تک کہ رمضان المبارک کے آخر کے دس دن بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور راتوں کے اندر تاک راتیں ہیں، یعنی دن کے اعتبار سے ذی الحجہ کے ابتدائی دس دن ہیں اور راتوں کے اعتبار سے رمضان المبارک کی آخر کی راتیں ہیں. وہ رات کا مسئلہ ہے، یہاں دن کا مسئلہ ہے، دونوں کے درمیان فرق ہے. وہ راتوں کی فضیلت، یہاں دن کی فضیلت بیان کی گئی ہے. یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جیسا کہ بخاری کی روایت میں سوال یہ ہوا، اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ اگر کوئی شخص اس میں جہاد فی سبیل اللہ کے لیے نکلے، تو آپ نے کہا کہ ہاں وہ بھی اتنی اہمیت نہیں رکھتا الا یہ کہ کوئی مجاہد اللہ کی راہ میں نکلے اور اس کے بعد اپنا سب کچھ لٹا دے، اپنا مال، اپنی جان سب اللہ کی راہ میں قربان کر دے، تو یہ فضیلت والا ہو سکتا ہے، ورنہ کوئی اور چیز اس دنوں کے اندر فضیلت نہیں رکھتی ہے. جتنی نیکی کی جا سکے ممکنہ طور کے پر کرنا چاہیے. اب یہ آگے کی باتوں کو بیان کرنے سے قبل ذو الحجہ کے ابتدائی دس دنوں کے بارے میں جاننا ضروری ہے. سب سے پہلے ذو الحجہ، ذو الحجہ یہ چار حرمت کے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے،
اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ توبہ کے اندر ارشاد فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہر, کہ مہینوں کی تعداد اللہ کے نزدیک 12 ہے. یوم خلق السماوات والارض, جب سے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا, منہا اربعۃ حرم, اور اس میں 4 مہینے حرمت والے ہیں. حرمت کا مطلب ہے احترام والے, یعنی ان مہینوں کا احترام کیا جائے. احترام کس طریقے سے کیا جائے گا؟ احترام اس طریقے سے کیا جائے گا, سب سے پہلی چیز کہ انسان عام دنوں میں جس طرح گناہ کی طرف راغب ہوتا ہے وہ ساری چیزیں ترک کرے, یہ احترام کا مطلب ہے. اور ان دنوں میں زیادہ سے زیادہ اچھائیاں نیکیاں کرنے کی کوشش کرے, یہ حرمت کے مہینوں کا تقاضا ہے. بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج مسلمان حرمت کے مہینوں کا احترام نہیں کرتا, بلکہ مسلمانوں کے درمیان بہت سارے لوگ ایسے ملیں گے کہ اگر ان لوگوں سے یہ سوال کر لیا جائے کہ حرمت کے کتنے مہینے ہیں تو وہ یہ نہیں بتا پائیں گے کہ 12 مہینوں میں سے کتنے مہینے حرمت کے. ٹھیک ہے, اگر بتا دیا جائے کہ 4 مہینے حرمت کے ہیں, یعنی ان دنوں کے اندر بہت زیادہ احترام ہونا چاہیے, گناہ سے حتی الامکان بچنے کی کوشش کرنا چاہیے, اور ساتھ ہی ساتھ زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنا چاہیے. تو یہ 4 مہینے حرمت کے کون سے ہیں؟ یہ 4 مہینے ہیں ذوالحجہ, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم, اور آگے چل کر ایک مہینہ آتا ہے رجب. 3 مہینے پے در پے ہیں, ذوالقعدہ, ذوالحجہ, محرم. یہ 3 مہینے اشہر حج کہلاتے ہیں, یعنی حج کے مہینے. ذوالقعدہ کے اندر لوگ حج کے لیے نکلا کرتے تھے, ذوالحجہ کے اندر حج ادا کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد محرم کے اندر واپسی ہوتی ہے. رجب, اس کے اندر عمومی طور کے پر عرب کے رہنے والے عمرہ کیا کرتے تھے, اور اسے رجب مضر بھی کہا گیا ہے حدیث کے اندر. کیوں؟ اس لیے کہ مضر قبیلے والے رجب کے مہینے کا سب سے زیادہ احترام کیا کرتے تھے, اس بنیاد کے پر اسے مضر قبیلے کی طرف منسوب کر دیا گیا. اب احترام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مشرکین مکہ جتنا بہترین طریقے سے جانتے تھے, افسوس ہوتا ہے کہ آج کا مسلمان ان چیزوں کو نہیں جانتا. جیسا کہ آج کلمے کا مطلب مسلمان صحیح طریقے پر نہیں جانتا, جبکہ اس بات کو مشرکین مکہ اچھے طریقے سے جانتے تھے. جیسا کہ بخاری کی روایت میں ہے کہ جب ابو طالب کی وفات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پر کلمہ پیش کیا اور کہا یا ام قل لا الہ الا اللہ کلمۃ وحاج لک بها عند اللہ, کہ چچا جان آپ یہ کلمہ پڑھ لیجئے, جس بات کو آپ اپنے دل کے اندر چھپائے ہوئے ہیں, دل سے مانتے ہیں, آپ اسے زبان سے بھی اظہار کر دیجئے. لیکن انہوں نے اظہار نہیں کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کلمہ پیش کیا تو جواب میں ابو جہل اور عبداللہ بن ابی امیہ وہیں پر موجود تھے, ان دونوں نے کیا کہا؟ اترغب عن ملتی عبد المطلب, کہ کیا تم اپنے باپ عبد المطلب کے دین سے پھر جاؤ گے؟ ان کے ملت, ان کے طور طریقے, جس طریقے سے دین کے پر وہ عمل کیا کرتے تھے. آخر میں ابو طالب نے کیا کہا؟ ہوا علی ملت عبد المطلب, وہ اپنے باپ عبد المطلب کے دین کے پر مرنے والے ہیں. وابا ان یقول لا الہ الا اللہ, اور صاف انکار کر دیا کہ وہ لا الہ الا اللہ نہیں پڑھیں گے. اب یہاں لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھ میں آ گیا کہ لا الہ الا اللہ صرف زبان سے پڑھنا مقصود نہیں ہے. یہاں شیخ محمد بن عبد الوہاب رحیم اللہ ایک بہت پیاری بات کہتے ہیں کہ اس وقت کے مشرکین جتنا کلمے کو بہترین طریقے سے جانتے تھے آج کا مسلمان نہیں جانتا. انہیں پتا تھا اس کلمے کو پڑھنے کے بعد اب باپ دادا کے طور طریقے یا کسی اور کی باتوں کو نہیں ماننا ہوگا, نہ علماء کی, نہ فقہا کی, نہ پیروں کی, نہ مشائق کی, صرف اللہ اور اس کے رسول کی بات کو تسلیم کرنا ہوگا, یہی دین ہے. آج مسلمان دین کا کلمہ پڑھنے کے بعد ہر کسی کی بات مانتا ہے. افسوس ہوتا ہے کہ جب بھی تہوار آتا ہے, خاص طور سے چاہے وہ رمضان المبارک ہو, عید الاضحیٰ ہو, ہر موقع کے پر آپ کو اختلافات نظر آئیں گے. ایک طرف وہ لوگ ہوں گے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو اسی شکل کے اندر مانتے ہیں جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل کیا, اور دوسرے اس کے بالمقابل وہ ہیں جو کلمہ پڑھنے کے بعد بھی اپنے علماء اور فقہا کی باتوں کو مانتے ہیں. جو ہمارے باپ دادا نے, سارے لوگوں نے کیا, اس کو ہم اہمیت دیں گے. قرآن و حدیث کی باتوں کو اہمیت نہیں دی جائے گی. ابھی عید الاضحیٰ کے موقع کے پر دو چیزیں آپ کو بہت زیادہ گرمائی نظر آئے گی, ایک بھینس کی قربانی اور دوسرے 4 دن قربانی, چوتھے دن قربانی.
बिल्कुल वाज़ह चीज़ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की तफसीर बयान करते हुए बहीमतुल अनाम में जिन चार जानवरों का तस्करा किया उसमें भैंस का तस्करा नहीं है। और कौन कहता है कि भैंस गाय की नस्ल से, दोनों के दरमियान बे इंतहा तफावत है। ये भैंस गाय की नस्ल में हो ही नहीं सकती। और ये जो भी मसला बयान किया गया ये अहले लुगत ने बयान किया, कोई दलील उसके पर मौजूद नहीं है। लुगत वालों का अपना काम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया वह हमारे नज़दीक तमाम चीज़ों से बरतर है। ये एक मसला गरमा दिया जाता है। और दूसरी बात आती है चौथे दिन कुर्बानी। हालांकि हज अदा करने वाले तमाम लोग चार दिन कुर्बानी करते हैं, ईद उल अज़हा और उसके बाद बकिया जो तीन दिन होते हैं, तीनों दिन बराबर कुर्बानी की जाती है। ईद उल अज़हा के बाद, यौमुन नहर के बाद, वहाँ कोई मसला नहीं। यहाँ पर मसला खड़ा किया जाता है और कुछ लोग यहाँ ये एतराज़ करते हैं कि नहीं, वो हुज्जाज इकराम के लिए है, आम लोगों के लिए नहीं है। जबकि ऐसा है ही नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसनद अहमद की जो रिवायत है बिल्कुल वाज़ह है कि ईद उल अज़हा के बाद जो अय्याम तशरीक हैं तो उसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ह कहा, कुल्लु अय्याम तशरीक ज़िबहुन, पूरा अय्याम तशरीक ज़बह का है, कुर्बानी का है। और अय्याम तशरीक 11, 12, 13 ज़ुलहज्जा को कहा जाता है, उस और उसके पहले यौमुन नहर होता है जो ईद उल अज़हा का है। तो चार दिन कुर्बानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल यानी आपके फरमान और उसके बाद आपके अमल से भी साबित है, जैसा कि हज्जतुल वदा के मौके के पर हुज्जाज इकराम करते हैं। तो ये गरमा दिया जाता है। हर जगह आप देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत एक तरफ रह जाती है और लोगों का अपना बनाया हुआ तौर तरीका अहमियत रखता है। यहाँ दो धड़े आपके सामने आते हैं, दो फरीक आपके सामने आते हैं। एक वो है जो अल्लाह के दीन के पर उसी तरह अमल करना चाहता है जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, असहाबे किराम और असलाफ ने किया, बिल्कुल खालिस और प्योर दीन जिसमें किसी किस्म की कोई मिलावट नहीं। और दूसरा वो है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत, अल्लाह के रसूल के दीन के मुकाबले में अपने बाप दादा के तौर तरीके लेकर आता है। जबकि यहाँ पर वही मसला था। अब्दुल मुत्तलिब ने क्या कहा, अबू तालिब ने, हुआ अला मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, वो अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब के दीन के पर मरने वाले हैं। और साफ इनकार कर दिया कि वो कलमा नहीं पढ़ेंगे, यानी दीन को उस तरीके के पर नहीं मानेंगे जैसा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया। बताने का मेरा मकसूद यह है कि दीन को उसी शक्ल में मानना चाहिए जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया। हम अगर अपनी अकलों को, अपने ख्याल, अपनी फिक्रों को इसके अंदर दाखिल कर देंगे, दीन प्योर नहीं रह जाएगा। दीन को प्योर रखिए जैसा अल्लाह और उसके रसूल के जमाने के अंदर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में था, उसी तरह हमारे पास दीन होना चाहिए, खालिस और प्योर, उसमें किसी भी किस्म की कोई मिलावट ना हो। तो ये बात बहुत अहमियत की हामिल है। तो मुशरिकीन मक्का हैरत की बात है कि वो लोग भी ये चार हुरमत के महीनों का एहतराम करते थे। अगर जंग चल रही है दुश्मनों से, जैसे ही हुरमत का महीना दाखिल होता, चांद दिखता, जंग खत्म कर दिया जाता, कोई लड़ता नहीं था, जारी जंगों को बंद कर दिया जाता हुरमत के महीने के अंदर। और आज मुसलमानों को इस बात का इल्म नहीं है कि 12 महीनों के अंदर से 4 महीने हुरमत के हैं, जिसके अंदर हमें गुनाहों से बहुत बचना चाहिए। लड़ाई झगड़ा, जंग जिदाल और जो भी सारी चीज़ें गुनाह की होती हैं, हत्तल इम्कान पूरी ताकत करना सर्फ करना चाहिए कि हम इन महीनों के अंदर ये काम ना करें। आम महीनों में भी नहीं करना है, लेकिन ख़ास तौर से ये चार महीने जो हुरमत के करार दिए गए, इन महीनों के अंदर हमें बहुत एहतराम करना है। और हम उसी हुरमत के महीने से गुजर रहे हैं। आज ज़ुल्क़ादा की 29 तारीख है, बहुत इम्कान है कि इंशाल्लाह आज बाद नमाज़ मगरिब ज़ुल्हज्जा का चाँद नज़र आ जाए। जैसे ही चांद नजर आता है ज़ुल्हज्जा का महीना शुरू होगा। अब ये चार, जैसे ही ये महीना शुरू होगा, इसके इब्तिदाई 10 दिन बहुत अहमियत के हामिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दिनों के बारे में कहा, खैरु अय्यामि दुनिया, दुनिया के तमाम चीजों से बेहतर अय्याम, इससे बेहतर दिन दुनिया के अंदर नहीं देखे गए। क्यों इन 10 दिनों को इतनी अहमियत दी गई है? कई वजूह है। सबसे पहली बात कि इन्हीं दिनों के अंदर यौम अरफा है, जो हज का इंतहाई अहम रुकन होता है। अरफात के मैदान में हुज्जाज इकराम वहाँ मौजूद होते हैं, अल्लाह तबारक व तआला से दुआएं करते हैं, इस्तिग़फ़ार करते रहते हैं, अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह की हम्द व सना बयान करते रहते हैं।
और इन्हीं दिनों के अंदर दसवां दिन यौम नहर है, कुर्बानी का दिन, जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ईदुल अज़हा यौमुन नहर को अल्लाह तबारक व तआला को खून बहाने से प्यारा कोई अमल नहीं है। यहाँ बास लोग कहते हैं इतने सारे जानवरों को ज़बह कर देना, कुर्बान कर देना, उससे बेहतर है कि गुरबार मसाकिन को दे दिए जाए, ये रकम अगर उनको दे दी जाए उनको फ़ायदा हो जाएगा। क्या अल्लाह तबारक व तआला से बेहतर तुम जानते हो कि दीन किस तरीके से बनाना चाहिए? नऊज़ बिल्लाह, तुम्हारी अक्ल, तुम्हारा दिमाग बहुत ज़्यादा बेहतर हो गया है कि तुम बेहतर तरीके से लोगों को बता सकते हो? अल्लाह के रसूल ने जब ये कहा कि अल्लाह को उस दिन खून बहाने, जानवरों को ज़बह करने, कुर्बानी से बेहतर कोई अमल नहीं है, तो हम अपने आप को क्या साबित कर रहे हैं कि नाउज़ बिल्लाह हम अल्लाह से बेहतर जानने वाले हैं? लोगों की भलाई किन चीज़ों के अंदर होती है? अल्लाह ने कुर्बानी के ज़रिए गुरबा और मसाकिन का कितना बड़ा सहारा फराहम किया है कौन जानता है? आज कुर्बानी के पर लोगों की तिजारत और मईशत टिकी हुई है। कितने किसान और जानवरों के पालने वाले इसके ज़रिए से अपनी सालाना इनकम हासिल करते हैं, और उसके बाद कुर्बानी के जानवर को ज़बह होने के बाद बहुत सारी चीज़ें उसके चमड़े हैं और उसके पार से ये सारी चीज़ें आकर आगे तिजारत में इस्तेमाल होती है। हर जगह आपको फ़वायद ही फ़वायद नज़र आएंगे। ये सिर्फ गोश्त खोरी नहीं है, ये तो ज़ाहिरी चीज़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ। असल चीज़ अल्लाह के यहाँ पर जो चीज़ पहुँचती है वो दिल का तक़वा है। मुशिकीन मक्का का तरीका क्या था? ये ईद उल अज़हा के मौके के पर कुर्बानी के जानवरों को ज़बह करने के बाद उसके खून को काबतुल्ला की दीवार के पर लाकर पोत देते और कहते कि देखो हमारी कुर्बानी कबूल हो गई। इस तरह वो अपनी कुर्बानी का इजहार किया करते थे। अल्लाह ने उसी के ज़िम्न के अंदर सूरह हज के अंदर इरशाद फरमाया लन यनाला लुहूमुहा वला दिमाउहा, कि अल्लाह को हरगिज़ तुम्हारे खून, जानवरों का जो खून होता है, और गोश्त तो नहीं पहुँचते। अल्लाह तक पहुँचने वाली चीज़ क्या है? वला की यनालु तक्वा मिनकु, दरअसल अल्लाह के यहाँ तुम्हारा तक्वा पहुँचता है। लिल्लाहियत, अल्लाह का डर। इसलिए कि आज एक जानवर जब हमारी नज़रों के सामने जिसको हम ज़बह कर रहे हैं, जिसे अल्लाह की राह में कुर्बान कर दिया गया, वो बड़े शर्फ वाला होता है। इंसान कुर्बानी के जानवरों को जितनी अहमियत, नज़ाकत के साथ, मोहब्बत के साथ पालता है, किसी और जानवरों की परवरिश वैसे नहीं की जाती है। इसलिए कि उसे अल्लाह की खातिर कुर्बान किया जाने वाला है। तो एक जानवर को अल्लाह की तरफ मंसूब करने की बुनियाद के पर इतनी अहमियत, इतनी फजीलत, इतनी मोहब्बत मिल जाती है। तो सोचिए कि हम अगर अपने आमाल को अल्लाह के लिए करेंगे तो अल्लाह की निगाह में हमारी कितनी अहमियत और फजीलत होगी। हर किसी को दुनिया से जाना है, किसी को दुनिया में हमेशा नहीं रहना है। एक पैगाम होता है कि आज ये जानवर जिसे हम अपने हाथों से ज़बह करते हैं अल्लाह के हुक्म के पर, बिस्मिल्लाह का मतलब ये होता है अल्लाह की इजाज़त, अल्लाह के परमिशन से, वरना अल्लाह की इजाज़त के बगैर किसी की जान लेना आसान काम नहीं है। क्या आप अल्लाह की इजाज़त के बगैर किसी की जान ले ले? अल्लाह का हुक्म है, इजाज़त है, अल्लाह ने उसे हमारे लिए पैदा किया है, हमारी मनफात के लिए, हमारे फ़ायदे के लिए, इस बुनियाद के पर हम ज़बह करते हैं। ये नहीं कि हम यूं ही जानवरों को बस ज़बह करते चले जा रहे हैं। ये सबसे अहम मुद्दा है कि अल्लाह की इजाज़त के बगैर किसी की जान नहीं ली जा सकती है। अल्लाह ने इजाज़त दी है, हम लेते हैं। यही वजह है कि अगर कोई बग़ैर बिस्मिल्लाह के जानवर को ज़बह करता है, जानबूझकर, अनजाने में नहीं, जानबूझकर अल्लाह का नाम नहीं लेता है, वो ज़बीहा हमारे अहले हलाल नहीं होता है, वो हराम हो जाता है। इसलिए कि वो अल्लाह की इजाज़त, अल्लाह के नाम के बगैर ज़बह किया गया है। बहरहाल ये खैर वयामी दुनिया है, दुनिया के सबसे बेहतरीन दिनों के अंदर है। इंशाल्लाह चांद के नज़र आने के बाद वो चीज़ हमारे सामने आ जाएगी। अब इन दिनों के अंदर हमको करना क्या है? एक तो यौम अरफा होता है। यौम अरफा, इसके अंदर ख़ास तौर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह इस दिन के अंदर अपने बहुत सारे बंदों को जहन्नम से आज़ाद करता है। कैसे? ये अल्लाह से तौबा करते हैं, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं, जिसकी बुनियाद के पर अल्लाह इनको बख्श देता है। ये जहन्नम के मुस्तहिक बन चुके होते हैं, लेकिन अल्लाह के सामने इस्तिग़फ़ार करने की बुनियाद पर, तौबा करने की बुनियाद के पर अपने आप को जन्नत का मुस्तहिक बना देते हैं, जहन्नम से निजात का परवाना हासिल कर लेते हैं। उसके बाद अल्लाह फरिश्तों के पर फ़ख्र करते हुए कहता है बताओ मेरे बंदे क्या चाहते हैं। लाजमी बात है कि अल्लाह के बंदों की ख्वाहिश जहन्नम से निजात है, अल्लाह की जन्नत में दाखिला है,
उसी के लिए तो इतने दूर दराज के इलाकों से जाकर लोग हज के मौके पर जमा होते हैं। और ये हज दरअसल कयामत की रिहर्सल है। कयामत में क्या होगा, किसी के जिस्म के पर एक तार नहीं होगा, पूरा बरहना होगा। यहाँ पर आप देखिए कि तमाम लोग, लिबास तो है लेकिन तमाम लोगों का लिबास एक होता है, हर किसी की ज़बान जुदा जुदा है लेकिन हर किसी की ज़बान के पर एक ही कलमा होता है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। हर कोई सिर्फ एक मकसद की तरफ, एक टारगेट की तरफ रवा दवा होता है। तो आखरत में भी तमाम लोग सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला और मैदान महशर की तरफ रवा दवा होंगे। तो ये हज दरअसल आखरत की रिहर्सल है। यहाँ हमें मर्द भी मिलते हैं, औरतें भी मिलती हैं, बूढ़े भी हैं, बच्चे भी हैं, जवान हैं, तमाम लोग हैं। तो आखरत में भी तमाम लोग अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेश होंगे। और दुनिया में तो हम अल्लाह से मांगने के लिए जमा हुए हैं लेकिन आखरत में हिसाब के लिए जमा होना होगा। तो दुनिया में ही उसकी याद दहानी कराई जाती है। तो अरफा ये बहुत अहमियत वाला दिन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल हज अल अराफा, के अरफा ही हज है। यानी अगर किसने अरफा के दिन अरफात के मैदान में जाकर हाजिरी नहीं दी, वहां जाकर खुतबा नहीं सुना, वहां जाने के बाद जितनी इबादतें दुआ इस्तगफार होने चाहिए वो नहीं किया, तो इसका मतलब है कि उसका हज ही नहीं हुआ। सबसे अहम रुकन हज का अरफा है। अब अरफा के दिन हुज्जाज इकराम रोज़ा नहीं रखते। हुज्जाज इकराम के लिए अरफा के दिन रोज़ा रखना नहीं है, ये उन लोगों के लिए मुस्तहब नहीं है, बल्कि वो मैदान में जमा होते हैं, अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करते हैं, खुतबा होता है वो खुतबा सुनते हैं, पूरा दिन वो अल्लाह तबारक व तआला की हम्द सना और तौबा इस्तिग़फ़ार के अंदर, दुआ के अंदर गुजारते हैं। लेकिन हुज्जाज इकराम के अलावा जितने मुसलमान हैं इन लोगों के लिए अरफा का रोज़ा मुस्तहब करार दिया गया, बल्कि ये बेहतरीन अजर व सवाब हासिल करने का जरिया है। अरफा नौ ज़िलहज्जा को कहा जाता है, ईद उल अज़हा से पहले जिसे हम चांद रात कहते हैं। अब यहाँ कुछ लोग कहते हैं कि अरफा, जैसा कि सऊदी अरब के अतबार से हमारे यहाँ जो होता है एक दिन पहले होता है, अरफा का ताल्लुक दरअसल तारीख से है, वहाँ हुज्जाज इकराम की हाजिरी से नहीं है। नौ तारीख जो ज़िलहज्जा की होती है वही हमारे लिए अरफा का दिन है। जहाँ पर हम रहेंगे उसी तारीख को फॉलो करते हुए हम अरफा का रोज़ा रखेंगे। और इस बारे में पूरी वजाहत उलमाए किराम के ज़रिए आपके सामने आ गई है, तफसील का मौका नहीं है। तो अरफा यानि नौ ज़िलहज्जा का रोज़ा रखना, इसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब सवाल हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, युकफ़िरुस्सनतल मादिया, के ये गुज़िश्ता साल के गुनाहों का कफ़ारा है। और एक रिवायत के अंदर है वलबाकिया, आने वाले आइंदा साल, यानी एक रोज़े की इतनी फजीलत है कि ये गुज़िश्ता साल के छोटे गुनाह और आने वाले साल के छोटे गुनाहों की बख्शिश का जरिया है। और जो बड़े गुनाह हैं, कबीरा गुनाह होते हैं, उसके लिए खुसूसी तौर के पर तौबा करना ज़रूरी है, उसके बगैर अल्लाह के यहाँ वो तौबा कबूल होने वाला नहीं है। तो ये अरफा के दिन की ख़ास एहतमाम कि उस दिन रोज़ा रखना चाहिए। नसई की रिवायत में है कि अगर कोई पूरा नौ दिन रोज़ा रखना चाहे, यानि ज़ुलहज्जा का चांद नज़र आया उसके बाद से नौ तारीख तक रोज़ा रखना चाहे रख सकता है, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन दिनों के अंदर नेकियों को बहुत अहमियत दी। जितना मुमकिन हो सके नेकी करना चाहिए। और रोज़े के अंदर इंसान जब रहता है रोज़े की हालत की नेकी जमा हो जाती है, अलावा अजी रोज़े के अंदर रहते हुए बहुत सारे गुनाहों से बचता भी है। तो गुनाहों से बचना, ज़्यादा से ज़्यादा नेकी करना रोज़े की बुनियाद के पर मुमकिन हो जाता है। इस बुनियाद के पर इन नौ दिनों के अंदर अगर रोज़ा रखा जाए तो ज़्यादा बेहतर है। और अगर कोई नौ दिन ना रखते हुए सिर्फ अरफा के दिन भी रोज़ा रखे उसके लिए काफ़ी है। लेकिन कोशिश करना चाहिए जितनी नेकियाँ मुमकिन हो सके करना चाहिए, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे दुनिया के तमाम दिनों में सबसे बेहतरीन दिन करार दिया है। इससे ज़्यादा बड़ी फजीलत क्या हो सकती है कि खैर अय्यामी दुनिया, दुनिया के तमाम दिनों में सबसे बेहतरीन दिन। और ये कब बेहतर होंगे, जब हम इन्हें नेकियों के ज़रिए से आबाद करेंगे। वरना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसा कि लैलतुल क़द्र, शब क़द्र की अहमियत बयान की, कुरान मजीद की मुकम्मल सूरह नाज़िल भी, तो क्या ये फजीलत जो लैलतुल क़द्र के अंदर है यानि हज़ार महीनों की इबादत से बेहतर किन लोगों के लिए, जो इबादत करें, तौबा इस्तिग़फ़ार करें, उन लोगों के लिए।
हर किसी के लिए नहीं है। अगर कोई रात को फोकट जाग रहा है, फजूल बहसे करता पड़ा हुआ है या सो गया है, कुफार है, मुशकिन है, क्या तमाम लोगों के लिए लैलतुल कद्र है? नहीं। ये रात आती है लेकिन अपनी फजीलत और बरकतें उसी को अता करती है जो इसमें मेहनत करता है, नेकियां कमाने की कोशिश करता है, वरना हर किसी को ये फजीलत मिलने वाली नहीं है। सिर्फ उन्हीं लोगों को मिलने वाली है जो हकीकत में मेहनत करने वाले और अजरों को हासिल करने वाले और उसके लिए तगोदाव करने वाले हैं। ये अय्याम यौम अरफा है, उसके अलावा रोज़ा है, अलावाजी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया कि इन दिनों के अंदर यानि जैसे ही चाँद नज़र आता है वहाँ से अय्याम तशरीक ख़त्म होने तक यानि 13 ज़ुलहज्जा तक खुसूसी तौर के पर तकबीरात का, तस्बीहात का, तहलील का ये एहतमाम होना चाहिए। और वो तकबीरात जो हमारे यहाँ मारूफ तरीके से पढ़ी जाती है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुबहानल्लाहि बुकरतन व असीला, ये सिर्फ खास ईद के मौके पर नहीं है। जैसे ही ईदुल अज़हा का, ज़ुलहज्जा का चांद नजर आएगा तकबीरात का सिलसिला शुरू हो जाना चाहिए। और कब तक पढ़ना है? जब तक के अय्याम तशरीक ख़त्म नहीं होते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इनके बारे में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया, ये बाजारों के अंदर चले जाते थे, रास्तों के पर चलते हुए ज़ोर ज़ोर से तकबीरात पढ़ते और लोग उनकी तकबीरात को सुनने के बाद वो भी तकबीर पढ़ने लगते। ये तहरीक दिया करते थे ताकि दूसरे लोग भी उनकी तकबीरात को सुनने के बाद अपनी तकबीर पढ़ना शुरू कर दें। इसलिए कि ख़ास तौर से बाज़ार मार्केट का इलाका, इंसान यहाँ पर उमूमी तौर के पर कारोबार के अंदर मस्त रहता है, अल्लाह के जिक्र से गाफिल होता है, तो वहाँ जाने के बाद तकबीरात पढ़ने का मतलब ये है कि इन दिनों के अंदर ख़ास तौर से तकबीरात का एहतमाम होना चाहिए। आते जाते, चलते फिरते, उठते बैठते, घर के अंदर है, दोस्तों की महफिलों में, जहाँ भी हो, हर जगह कोशिश करना चाहिए तकबीरात पढ़ी जाएँ। ये और इसके अलावा ख़ास तौर से इसे जो फजीलत अता की गई वो कुर्बानी की बुनियाद पर, आज बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, ठीक है शरीयत ने इजाज़त दी है और तिमिज़ी की रिवायत है कि अगर एक घर वालों की तरफ से एक बकरी को ज़बह किया जाए काफ़ी है, काफ़ी है, कोई मसला नहीं। ये मसला तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जानते थे ना, ऐसा थोड़ी है, ये जवाज़ की हद है, यानी इतना कर ले काफ़ी है। जैसा कि आप एक मरतबा वज़ू बनाए काफ़ी है, कोई मसला नहीं, आपका वज़ू हो जाएगा, लेकिन दो मरतबा तीन मरतबा क्यों है? ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सफाई हासिल हो सके, उसके लिए है। एक होता है जवाज़ कि हाँ इतना कर लेंगे काफ़ी हो जाएगा, और उसके आगे होती है फजीलतें यानी मज़ीद हासिल करना। अगर आप देखें तो ठीक है, अगर जहर की चार एकात अदा करके चले जाए काफ़ी है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहर के पहले चार सुन्नत मुअक्कदा, उसके बाद दो रकतें सुन्नत मुअक्कदा क्यों बयान की? ये मज़ीद फजीलतों को हासिल करने, और अगर फ़र्ज़ों के अंदर कोताही रह गई है तो उस कोताही की भरपाई के लिए है। तो हमें यह नहीं देखना है कि सिर्फ हमें उतना ही हासिल करना है कि हाँ ठीक है इससे हमारा फ़र्ज़ अदा हो गया, उसके बाद मसला ख़त्म हो गया। हमारे यहाँ इम्तिहान में पासिंग मार्क्स कितनी दी जाती है? उमूमी तौर के पर 33 होती है, 33 या 35। तो क्या हम सिर्फ उतनी ही मार्क्स हासिल करने कोशिश करें, चलो इतना हासिल करो निकल जाओ? ये तो काम चोर लोगों का काम होता है कि सिर्फ पासिंग के पर ध्यान देते हैं, नतीजा होता है कि उसमें भी फेल हो जाते हैं। लेकिन जो ज़हीन होता है, मेहनती तालिबे इल्म होता है, वो कहता है नहीं, 100 में से 100 लाना है। वो उसके लिए पूरी मेहनत करता है, तगोदौ करता है, ठीक है कुछ कमी रह जाती है, लेकिन नतीजा ये होता है कि पास होने के साथ साथ वो आला से आला तरीन नंबरात हासिल करता है। यही वजह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत मुहम्मदिया को सिर्फ जन्नत में जाने के बारे में नहीं कहा, बल्कि ये कहा कि जब भी अल्लाह से सवाल करो तो जन्नतुल फिरदौस का सवाल करो। इसलिए कि जन्नत के 100 दर्जात हैं और जन्नत का सबसे आला तरीन दर्जा जन्नतुल फिरदौस है। अब यहाँ अगर 100 लोग बैठे हुए हैं, 100 के 100 को कहा जाए कि हर कोई पहले नंबर के पर, पहली पोजीशन के पर आने की कोशिश करे, नतीजा क्या होगा? तमाम लोग पहली पोजीशन के लिए मेहनत करेंगे और उसका फ़ायदा ये होगा कि हर कोई कामयाब होगा, हर कोई पास हो जाएगा। ये बात अलग है कि हर कोई पहली पोजीशन पर नहीं आ सकता है,
लेकिन जितने भी पहली पोजीशन के लिए मेहनत करेंगे उनके पास नंबरात मार्स बहुत ज्यादा होंगे, उनकी मेहनत वैसी होगी। तो कुर्बानी के मौके पर ध्यान रखिएगा, अल्लाह ने तौफीक दी है ज्यादा से ज्यादा कुर्बानी की कोशिश कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके के पर कितने ऊँट ज़बह किए थे? 63 ऊँट, इतनी कुर्बानी। और उसके बाद बकिया 27 ऊँट हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला के हवाले किए, कहा कि तुम नहर करो। इस तरह 100 ऊँटों की कुर्बानी आज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके पर दी थी। अगर एक ऊँट की कीमत आज के दौर के एतबार से लगाई जाए कि अगर वो 50,000 का है तो अंदाज़ा लगाइए कि 100 ऊँटों की कीमत क्या हो जाती है, लाखों रुपए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के अंदर अदा किए। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि शादी ब्याह के मौके पर हमें क्या हुक्म दिया गया है, सबसे बेहतरीन निकाह कौन सा होता है? अईसरुहा मऊना, जिसमें कम से कम खर्च किया गया हो। यहाँ तो इंसान एक मतबा सेहरा पहनता है, कितने का होता है? 10,000, 15,000, 20,000 का, उसने में तो आप कुर्बानी कर सकते हैं। एक मरतबा सेहरा पहनते जो नबी की सुन्नत नहीं बल्कि फजूल खर्ची में दाखिल है, ये रसूमात है, ये सुन्नत नहीं है। नबी ने कहा कि इसे आसान बनाओ, हम मुश्किल बना रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करने की कोशिश करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानी के मौके पर ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा और जबा किए, हम कितना करते हैं? एक हिस्सा ले लो काफ़ी है बस। तो ये आप सुन्नत, ये तमाम चीज़ों का एहतमाम निकाह के मौके के पर क्यों नहीं करते? वहाँ तो आपने कहा कि कम से कम में खर्च करो। एक सहाबी के पास तो अपने जिस्मों के पर कपड़ा नहीं था, एक लिबास था, उसी के अंदर निकाह किया। घर के अंदर महर में देने के लिए एक लोहे की अंगूठी तक नहीं थी। अल्लाह के रसूल ने कहा कि इल्तमिस वलव खातमन मिन हदीद, कि अगर तुम्हारे पास लोहे की एक अंगूठी होगी वो लेकर आओ, वो महर दे दो। कहा कि वो भी नहीं है। कहा कि तुम्हारे पास कुरान मजीद की कुछ सूरतें हैं जिसे तुमने याद किया है? कहा कि हाँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना ही कहा, ज़व्वजतुका बिमा मअका मिनल कुरान, जितना कुरान तुम्हें याद है इतना तुम्हें अपनी बीवी को याद कराना होगा, इसी को महर बनाकर मैं तुम्हारा निकाह कर रहा हूं। निकाह हो गया जगह के पर ऑन द स्पॉट। आज हमारे यहां निकाह के लिए कितने प्रोसीजर होते हैं, कितने वक्त लगाए जाते हैं, कितनी फजूल खर्चियां की जाती है, कितना गैरों के शादियों की नक्काली की जाती है, सब है। कुर्बानी के मौके पर ये सारी चीजें नहीं, जहां नबी ने ज्यादा से ज्यादा किया हम वहां के पर काट कसर करते हैं। अरे एक ही बकरा लेकर आ जाओ काफी है, एक हिस्सा ले लो काफी है। और शादी ब्याह के मौके के पर बकरों के पर बकरे ज़बह हो रहे हैं, जानवर के पर जानवर ज़बह हो रहे हैं, कौन सी सुन्नत है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यौम नहर को सबसे बेहतरीन दिन करार दिया, उस दिन अल्लाह को कुर्बानी सबसे ज्यादा पसंद है, वो काम हम नहीं करेंगे। तो जगह जगह के पर आप देखें, एक तरफ ये सारी चीज़ें नबी की शरीयत की मुखालफतें, हलाल और हराम की तमीज़ नहीं, सूद ब्याज के दरमियान फ़र्क नहीं, घर बनाना है, सूदी लेन देन कर रहे हैं, सूदी कर्ज लेंगे, लोन लेंगे, चलता है, मजबूरी है, कारोबार के लिए निकाल लेते हैं, ऐलान जंग है। कुरान साफ कहता है कि अगर सूदी लेन देन नहीं तर्क करते हो, फ़ज़नु बिहर्बिन मिन अल्लाह व रसूल, अल्लाह और उसके रसूल से ऐलान जंग है। बताओ कौन है जो अल्लाह और उसके रसूल से जंग कर पाएगा? है किसी के अंदर हिम्मत कि वो अल्लाह और उसके रसूल से जंग करे, अल्लाह उसके रसूल से जीत जाए? हम एक तरफ अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ ऐलान जंग कर रहे हैं और दूसरी तरफ कहते हैं कि मुसलमानों के ऊपर इतनी मुसीबत आ रही है, इतनी परेशानी आ रही है, हालात तंग किए जा रहे हैं। हमने जब ऐलान जंग किया है अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ तो हालात तो खराब होंगे ना। एक तरफ रोना रोते हैं कि हालात हमारे खिलाफ हैं और दूसरी तरफ उस हालात को क्रिएट करने वाले बनाने वाले हम ही हैं जो अल्लाह और उसके रसूल के खिलाफ ऐलान जंग कर रहे हैं। अफसोस होता है, बुखारी के रिवायत कि एक जमाना ऐसा आएगा कि जहां बंदे के अंदर हलाल और हराम की तमीज नहीं रह जाएगी, और वो चीज हम उससे गुजर रहे हैं, खत्म होती जा रही है हलाल और हराम की तमीज, चाहे वो कारोबार के मामलात हो, शादी ब्याह के मौके हो, आम जिंदगी के मामलात हो, कहां पर हम कितना तमीज करते हैं। कुरान मजीद ने कुर्बानी के साथ एक लफ्ज और कहा, फसल्ली लिरब्बिका वन्हर, अपने रब के लिए नमाज पढ़ और कुर्बानी कर। यानी नमाज और कुर्बानी दोनों लाजिम है, इसके बगैर मामला हल नहीं होगा। अब यहाँ काफ़ी बातें कुर्बानी के ताल्लुक से अहमियत रखती भी है। हमारे यहाँ जानवर बहुत खुसूसी तौर के पर एहतमाम किया जाता है कि बेऐब हो, उसमें कोई ऐब ना हो जो शरीयत ने बताया, उसकी आँख क्लियर हो, चलने में लगड़ाता ना हो और दुबला पतला ना हो, बीमार ना हो, ये सारी चीज़ें
तो क्या हम अपनी कमाई, अपनी इनकम, जिसके ज़रिए हम जानवर को ख़रीद रहे हैं, अल्लाह के सामने पेश कर रहे हैं, कुर्बानी करना चाहते हैं, उसके पर भी इन चार चीज़ों का हुक्म नहीं होगा? अल्लाह तबारक व तआला ने क्या हमारी आमदनी के बारे में, हमारी कमाई के बारे में नहीं कहा कि वो हलाल होनी चाहिए? वो सिर्फ कुर्बानी के लिए नहीं बल्कि तमाम चीज़ों के लिए हलाल होनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने साफ कहा तमाम अहले ईमान को, कुलू मिनत तैयबात वअमलू सालिहा, पहले हलाल और पाकीज़ा रोज़ी कमाओ खाओ, उसके बाद नेक अमल करो। जब तक हमारा रिस्क हलाल नहीं होगा अल्लाह के यहाँ इबादत कबूल नहीं होगी। याद रखिएगा, चाहे हम पूरी ज़िंदगी तहज्जुद पढ़ते रहें, पूरी ज़िंदगी हर साल सैकड़ों जानवर कुर्बान करते रहें, हज के पर हज अदा करते रहें, कितना भी करें, कोई चीज़ अल्लाह क्या कबूल नहीं होगी अगर हमारी कमाई हलाल की नहीं है। तो पहले अपनी हलाल की कमाई के बारे में तवज्जो दीजिए, अपनी कमाई को पाकीज़ा बनाइएगा, उसके बाद हमारे नेक अमाल अल्लाह के यहाँ शर्फ कबूलियत हासिल करेंगे, वरना कबूलियत हासिल करने वाले नहीं हैं। तो ये बहुत अहम चीज़ है जिसकी जानिब हमको तवज्जो देना चाहिए। ये खैर अय्याम दुनिया है इंशाअल्लाह, जो चाँद के नज़र आने के बाद शुरू होंगे, तो उसमें जो अमाल हैं मसनून तरीके के पर हमें खसूसी तौर के पर तवज्जो देना चाहिए। हुर्मत के महीनों से गुजर रहे हैं, लिहाजा इन महीनों का खुसूसी एहतराम होना चाहिए। हुर्मत के चार महीने ज़ुल्क़ादा, ज़ुल्हज्जा, मुहर्रम और उसके बाद रजब, इन महीनों का एहतराम इस तरीके से किया जाता है कि हत्तल इम्कान गुनाहों से बचा जाए, ज्यादा से ज्यादा नेकियां की जाए। इन्हीं अय्याम के अंदर जो अय्याम ज़ुल्हज्जा है, जिसे बेहतरीन दिनों के अंदर करा दिया गया, खैर अय्याम दुनिया कहा गया है, इसी में अल्लाह तबारक व तआला ने हज जैसी अजीम इबादत रखी है जो कि इस्लाम के पांच अहम रुकनों में से एक रुकन है। सारी खैर बरकात को लाकर यहाँ जमा कर दिया गया है। शर्त यह है कि अल्लाह जो हमें नवाजने वाला है, दुनिया के सबसे बेहतरीन दिनों से इंशाअल्लाह हम गुजरने वाले हैं, हम इसकी सही तौर के पर कद्र करें, और कद्र वैसे ही की जाएगी जैसा सहाबा करते थे। इन दिनों में तकबीरात का एहतमाम किया जाए, रोज़े रखे जाए, ज़्यादा से ज़्यादा नेकियाँ किया जाए, और हत्तल इम्कान हर किस्मों के गुनाहों से बचने की कोशिश की जाए। अल्लाह तबारक व तआला हम इसकी तौफीक दे, और इन दिनों के अंदर जो खैर बरकात है परदिगार उन तमाम खैर बरकात को, चाहे वह तकबीरात की हो, तस्बीहात की हो, तहलीलात की हो, रोज़े की हो, कुर्बानी की हो, हज की हो, उम्रे की हो, जो भी नेकियों की किस्में हैं खैर बरकात की, इन तमाम चीज़ों के पल हत्तल इम्कान हमें अमल की तौफीक दे, और वो तमाम आमाल जिसकी बुनियाद के पर हुर्मत के महीनों की पामाली होती है, अल्लाह तबारक व ताला का गजब नाजिल होता है, अल्लाह नाराज़ होता है, इन तमाम उमूर से हमारी हिफाजत फरमा। आमीन। बारकल्लाहु लना वलकुम फिल कुरान अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम इन्नहु तआला जव्वादुन करीम मलिकुन बरौफुर रहीम।